1 लाख रुपए के अंदर कौन सी बाइक आप ले सकते हैं, 5 ऐसी बाइक के बारे। तो नंबर 5 पर हमने रखा है टीवीएस की स्टार सिटी प्लस को। चलिए अब बात करते हैं नंबर 4 पर जिस बाइक को हमने रखा है वो है हीरो की स्प्लेंडर प्लस। अब बात कर लेते हैं नंबर 3 पर जिस बाइक को हमने रखा है उसका नाम है होंडा लीवो। इसका नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं जो है नंबर 2 पर बजाज की सिटी 110X। अब बात करते हैं नंबर 1 पर जिस बाइक को हमने रखा है वो है होंडा शाइन 125 सीसी। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके अपने विचार कमेंट के माध्यम से ज़रूर दें और इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में। धन्यवाद।